मंटू। आई एम फॉर्मजेला। आज हमारे लिए बाबा बॉक्सिंग गेम और गन लाए। बाबा सरप्राइज लाए हमारे लिए। बाबा को हम थैंक यू बोलते हैं। बाबा थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल फंटो मंटो। और ये मंटो शो बाबा लाए मेरे बॉक्सेस। ये देखिए फंटो मंटो आई है मंटो शो। आज हम करने वाले आज मेरे बाबा लाए टीटी बॉक्सिंग। ये देखिए बस कर लिया। एक्टिविटीज भी जरूरी है। फिजिकल एक्टिविटीज भी जरूरी है। अब हम एक तो जब मुझे गुस्सा आएगा मैं इसको मारूंगी, जब मम्मा को गुस्सा आएगा मम्मा हमें मारेंगी। इससे हाँ फिर पता चलेगा। बॉक्सिंग की सेटिंग होती है, अभी सेटिंग नहीं हुई। बाबा हमारे अभी गए हैं, अभी लेने कुछ लगाए हैं। मेरे बाबा आएंगे तो गए हैं कुछ सामान लेने। किसको सेट करना है? इसको सेट करना है। जब तक हम एयर गन डॉट्स एक्टिविटी करेंगे। गन डॉट गन जब तक हम करेंगे। यार अब हम भी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये इसके डॉट है। ये इसके डॉट्स है। ये वाला और बाबा ने अलग से मंगाया। बाबा ने अलग से भी मंगवाए। ये देखिए एक्स्ट्रा। ये देखिए शुरू करते भी। वाओ ऊपर नहीं चिपकाना, एलईडी में ना लगे। हमारा निशाना सही चला। चलाओ चलाओ। ये फातिमा लोड कर रही हैं पर मुझे नहीं लग रहा कि लोड कर पाएंगी। देख ये वाह मम्मा वाह। आपको कैसा लगा गिफ्ट? मुझे अच्छा लगा। बाबा ने इतना अच्छा गिफ्ट दिलाया मुझे। बाबा भी अच्छे हैं मेरे। और आपको कैसा लगा? बहुत मम्मा ये करना ऐसे नहीं लोड होता, गलत कर रही है। हाँ मम्मा ये निशाना मार ली। बोलो आज फन समझ फातिमा उस पे ना लगे। ये वाला मम्मा इधर नहीं
वरना बोलो वरना। वरना